फ्रेंड इस वीडियो में देखो एक vivo y29 का मोबाइल है, उसका टच ग्लास ब्रेक हो चुका है। देखो तो जो है ऊपर का ग्लास पूरा टूटा है, सिर्फ उसका ग्लास चेंज करेंगे, डिस्प्ले नहीं चेंज करेंगे, उससे करेंगे। देखो वो ग्लास है, वो ग्लास को चेंज करते हैं। चलो कैसे चेंज करके दिखाता हूँ मैं आपको।